हेलो किसान दोस्तों साड़ी संस्था एग्रीजीवन फार्मिंग विच तो स्वागत है किसान परावो जदों भी कोई नवा किसान सूर पालन का धंधा शुरू करन बारे सोचता है तो सब तो पहला उसके दिमाग विच ये सवाल आता है कि मेरे पिंड जां इलाके विच सूर पालन का धंधा लाहेवंद होगा जां नहीं ये असल समस्या है जो कि बहुत सारे किसान बिना सोचे समझे शुरू कर देंगे बाद विच उन्हें मंडी जगह चारा ज समाजिक विरोध वर्गिया समस्याव सामना करना पैदा है इस दे कुछ किसान सही जानकारी ना कारण शुरू नहीं कर पा रहे हैं। इस कारण अज भी कई पेंडू खेत्र सूर पालन का धंधा सही विकसित नहीं होया है मान लो कि पिंड विच मीट की चंकी खपत है पर नेले कोई सूरफार्म नहीं है अजि स्थिति सूर पाल के चंकी कमाई कर सकते हो पर दूजे पास जेकर इलाके समाज का बहुत विरोध हो जा मंडी तक पहुँच ना मेहनत तो बाद भी मुनाफा नहीं मिलता इस उलझण का हल असी इस भीडियो देवे इस भीडियो असा कि चीज़ों देख के तुम फैसला कर सकते हो कि ते पिंड खेतर सुर पालन करना लाभदायक है या नहीं इसलिए इस भीडियो अंत तक जरूर देखना चाहता है सो किसान भरावो अज इस भीडियो असी मुख्य तौर त चार विषय बारे गल करा पहला विषय है तो पिंड खेतर की स्थिति बाजार की मंग दूजा विषय है जलवायु जमीन अते पानी की उपलब्धता तीजा विषय है समाजिक स्वीकृति नस्ल की चोन फार्म डिजाइन चौथा विषय है खेत का नज़दीकी दौरा मुकाबला किसानों की असल स्थिति पर इस तो हैुर है पालन संबंधी नवीं महत्वपूर्ण जानकारियां लगातार अपलोड करते हाँ इसलिए हम अस इस वीडियो के पहले विषय बारे गल करते हाँ है तो पिंड खेत की स्थिति बाजार की मंगवो किसी भी कम की सफलता का पहला आधार मंडी होंकर तेकेटलों ढाब रेस्टोरेंटा मीट दुकान सूर दे मीट की चंकी खपत होंगी है तो सुर पालन ले एक लाभदायक सौदा होगा स्थानक मंडिया कस्बे की दी स्थिति की जांच करो जेकर तेजे इलाके है पर नेड़े व्डे शहरों खपत ज्यादा है तो तुम उतोपारियों जुड़ के खेती को लाहेवंद बना सकते हो कई बार किसान खेती शुरू की गलती कर लें पर नहीं देखते दे कि उन्होंने इसन वेचन खरीदार कितों मिलन इसलिए खेती शुरू करी दिंता का डूई अध्ययन करना चाहिए है हूँ असी इस वीडियो के दूजे विषय बारे गल करते हाँ है जलवायु जमीन पानी की उपलब्धता सुर पालन जलवायु बहुत महत्वपूर्ण है सूर आदर्श तापमान अठारह तीह डिग्री दे होना चाहता है अतद की ठंड ज विच विशेष प्रबंध करने पैदा हैं देखना भी जरूरी है कि तड़े पिंड की जमीन है खेत की जमीन पानी का निकासी होना चाहिए है त जो मीह दौरान पानी खड़ ना जाए हरेक सुरू पंद्रह तो भी वर्ग फुट थी है इसलिए जमीन का ध्यान न अंदा लगाओ पानी की निरंतर उपलब्धता भी महत्वपूर्ण है क्योंकि सुरानू पीण और सफाई दोवों काफी पानी की लौड़ है। जेकर यह सुविधावाने तो इलाके आसानी उपलब्ध होेती धंधा टिकाऊ लाभदायक होगा हूँ असी इस भी तीजे विषय बारे गल करते हाँ है समाजिक स्वीकृति नसल की चोन फार्म डिजाइन कई बार किसान सब तो वीड्डी समस्या समाज की होंगी है कुछ पिंड सुर पालन चंगा नहीं समझते इसका विरोध करते हैं अजिहे च खेती शुरू कर तो पंचायत की राय जरूर ले लो जेकर इलाके विच पहला ही कोई फार्म है तो देखो कि लोग इसू कि देखते दे हैं इस तो इलावा अपने इलाके के जलवायु चारे के हिसाब नसल की चोण करनी भी जरूरी है उदाहरण लिय नस्लों तेजी वह ते मार्केट वधेरे प्रसिद्ध हैं नाल ही, फार्म को ध्यान नाल डिजाइन करो दीवार दा फरश टलाना अते मजबूत होना चाहिदा है सुरानु मीह हवा तो बचाने शैड का भी प्रबंध करो सही डिजाइन कम काम आसान बनावेगा अते बीमारियां दे खतरे को भी कटाएगा आओ हूँ इस वीडियो दे चौथे विषय बारे गल करते हाँ है नज़दीकी खेतों का दौरा मुकाबला किसानों की असल स्थिति किसान भरावो कोई भी नवा काम शुरू कर तो उसका अमली तजर्बा लेना जरूरी है तहु तो अपने खेतर जा नेले ज़िले में सूरफार्मा का दौरा करना चाहिए है उतों के किसान गलबात करके उन्होंति समझिया यूँ असल जानकारी देगा कि उन्होंने खेती तो कि लाभ ज नुकसान होया है यो कि तो इलाके किन्ने किसान पहल ही यह काम कर रहे हैं जेकर मुकाबला बहुत ज़्यादा है तो लाभ घट हो सकता है पर जेकर मांग ज्यादा है ते खेत घट हैं तो वधिया मौका है सारिया चीजा मिलकर सही फैसला विच मदद कर सो किसान जेकर सचमुच यह फैसला करना चाहते हो कि पिंड इलाके सुर पालन का धंधा लाहेवंद होगा ज नहीं तो इन्हों चार गल वालन देना बहुत जरूरी है हम गल करिए हल बारे जेकर तीन विषय होर डू समझना चाहते हो सा संस्था एग्रीजीवन फार्मिंग द्वारा प्रकाशित सुरपालन सिखलाई कोरस की किताब ते तो बहुत लाभदायक साबत होगी मार्किट की मंग फीड प्रबंधन जमीन जलवायु की चो सरकारी नीतिया डिज़ाइन तो लैके सब कुछ इस किताब कदम दर कदम समझाया गया है यब उन्हाना बहुत महत्वपूर्ण है जो सूरपालन का धंधा शुरू करना चाहते हैं सही दिशा वाल वधना चाहते हैं इस तो कोल पिग फीड फार्मूलेन बुक और पिग वैटररी ट्रीटमेंट बुक भी उपलब्ध है जेकर तुसी अपने ते खुद फीड बना चाहते हो अते खर्चे कटा चाहते हो फीड ते किताब तो फीड बनाने किताब ते लाभदायक होगी जेकर तुम बीमारिया की पछाण और इलाज बारे जा प्राप्त करना चाहते हो सूर तो सुर वैटरनरी ट्रीटमेंट बुक ते सब तो वीय सहायता होगी तु इ सारिया किताबाद की स्क्रीन ते भी देख सकते हो वधेरे तुसी वेरवे दित्ते लिंक ते क्लिक कर सकते हो साडे साप नंबर कॉल करके मैसेज करके प्राप्त कर सकते हो सो किसान दोस्तों तहानू तो इस भीडियो दिती जाए लगी जेकर तो चंकी लगी तो इस भीडियो लाइक करो और होर सुरपालक दोस्तान भी शेयर करो जो उन्हों की भी मदद हो सके भविख्च ती किस विषय से भीडियो बना चाहते हो कृपा करके सानू टिप्पणी करके दसो